हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम एक ऑडियो सिस्टम चेक करेंगे और इको स्पोर्ट का। इसमें ऑडियो सिस्टम जैसे कि दिखाया गया है वीडियो में, ये फंक्शन नहीं कर रहा है। तो इसके अंदर आप देख रहे हो इग्निशन ऑन है, डिस्प्ले में फोर्ड लिखा हुआ आ रहा है, बट उसके आगे ये कोई भी इसका फंक्शन काम नहीं कर रहा। रेडियो भी नहीं चल रहा, इसके आगे प्रोसेस बढ़ ही नहीं रहा है। तो हमें चेक करा इसको और देखा है कि इसका जो आपको पीछे डिस्प्ले के जस्ट पीछे आपको दिखाई दे रहा है, एक मॉड्यूल लगा हुआ है। आप पहले ये देखिए कि वो काम कैसे नहीं कर रहा है। ये देखिए, अब ये बंद हो गया और ये ऑटोमेटिकली अब ऑन हो जाएगा, बट उसके आगे कोई फंक्शन काम नहीं कर रहा है। तो हमने चेक करा है और देखा कि इसका एक मॉड्यूल है। ये मॉड्यूल, इस मॉड्यूल को हमने दूसरी गाड़ी का लगा के देखा है और उसके बाद देखिए अब इग्निशन ऑन करा और ये देखिए अब डिस्प्ले ऑन हुई है। और देखिए ये देखिए आगे ऑन हो चुका है और फंक्शन इसके सारे काम कर रहे हैं। ये एफएम ऑन हो गया, आगे स्टीरियो जो है डिस्प्ले में आगे चलने लग गई है। तो भाई ये है फोर्ड इको स्पोर्ट। इसमें ये प्रॉब्लम मैक्सिमम देखी गई है। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस वीडियो की हेल्प से आपको ये पता लगे। ये देखिए, अब आवाज़ भी अगर आ रही हो आपको तो वॉल्यूम कम ज़्यादा करने पे एफएम काम कर रहा है।